नमस्कार, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। अक्सर तो हम ठंडी के सीज़न में हरे भरे सब्जियां तो मिलती ही रहती है, पर आज उसी हरे भरे सब्जी में से लेकर आज हम बनाएंगे एक नए तरीके से सब्जी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। बनाने से पहले अगर आज की हमारी ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए टेस्टी सा सब्जी हम बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिए हमने कढ़ाई में 2 से 3 चम्मच तेल डाल दिया और तेल हमारा अच्छे तरीके से गर्म हो चुका। अब इसमें डालेंगे 1 तेज़पत्ता और साथ ही डालेंगे 1 चम्मच जीरा। ऐसे अच्छे तरीके से हम रोस्ट होने देंगे। तो देखिए हमारे जीरे अच्छे तरीके से रोस्ट हो चुका है। अब इसमें डाल देंगे 1 साबुत लाल मिर्च। अब इसे भी अच्छी तरीके से चलाते हुए घुमाते हुए इसी मिर्ची को भी हमने रोस्ट कर लिया। साथ ही हमारे जीरा तेज़पत्ता भी अच्छी तरीके से रोस्ट हो चुका है। अब इसमें डालेंगे प्याज। तो यहाँ पर देखिए हमने 2 बड़े साइज़ का हमने प्याज लिया है, ऐसे अच्छी तरीके से बारीक काट लिया है। ऐसे में हम इसे डाल देंगे। अब साथ ही ऐड करेंगे 6 से 7 लहसुन, इसे भी हम इसी में साथ ही ऐड कर देंगे। अब दोनों चीज़ को हमें अच्छी तरीके से रोस्ट करना है, बिल्कुल हमें गोल्डन ब्राउन प्याज को रोस्ट करना है। तो देखिए हमारे इस तरीके से अभी प्याज दिख रहे, थोड़ी देर में आप देखेंगे कि हमारे प्याज गोल्डन ब्राउन देखिए हो गए हैं। अब इसमें हमें ऐड करना है गाजर को। तो हम सब्ज़ी बना रहे हैं गाजर, मटर और आलू से। तो सबसे पहले इसमें हम गाजर को ऐड करेंगे, क्योंकि गाजर हमारा थोड़ा टाइट होता है, वो जल्दी से पकता नहीं है। तो सबसे पहले हमें इसमें गाजर ऐड करना है। तो यहाँ पे देखिए हमने 2 गाजर लिए हैं, ऐसे मोटे मोटे पीसेस में काट लिए हैं। हमने इसे ज़्यादा बारीक पीस नहीं रखा है। ऐसे एक बार अच्छी तरीके से मिला के हमें इसे ऐसे ढक ढक के हम इसे भून लेंगे, ताकि हमारे थोड़े गाजर जब पक जाएंगे तब इसे हम साथ ही इसमें ऐड करेंगे आलू को। तो यहाँ देखिए हमने इसे कवर करके रख दिया है। तो देखिए 2 से 3 मिनट हो चुका है। अब थोड़े हल्के देखिए अब इसमें गाजर हो गए और इसमें हम ऐड कर देंगे आलू। तो यहाँ पे देखिए हमने आलू भी कच्चा ही लिया है, आप चाहे तो उबले हुए आलू इसमें डाल सकते हैं। अब इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। ऐसे अच्छी तरीके से एक बार मिला लेंगे। नमक डालने से क्या होता है, जो चीज़ जल्दी से हमें पकाना है नमक डाल दो तो इससे जल्दी पक जाती है। तो यहाँ पर देखिए हमने नमक डाल के एक बार अच्छी तरीके से मिला लिया है। फिर अब इसे हम कवर करके रख देंगे 2 से 3 मिनट के लिए। तो देखिए 2 से 3 मिनट हो चुके हैं। देखिए पहले से ज़्यादा हमारे आलू और गाजर पक गए हैं। अब इसे देखिए इतने कितने तेल छोड़ दिए। अब इसमें डालेंगे हम 1 कप मटर, और बिल्कुल हरे भरे मटर ये दिख रहे हैं। अब साथ ही इसमें डाल के इसे भी अच्छी तरीके से हम एक बार चला लेंगे। इस तरीके से आप सब्जियां बनाते हैं तो यकीन मानिए बहुत अच्छी सब्जी बनती है। अब बिल्कुल ठंडी के सीज़न में तो अक्सर ये सब चीज़ तो हमें मिलती ही रहती है। तो देखिए एक बार हमने इस सब चीज़ को अच्छी तरीके से मिला लिया है। फिर से हम एक बार इसे कवर करके रख देंगे। तो देखिए हमारी सब्जी अच्छी तरीके से मटर भी पक चुके हैं। अब इसमें डालेंगे 1 चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ी सी हल्दी पाउडर, साथ ही ऐड करेंगे लाल मिर्च का पाउडर। अब इसमें हमें ऐड करना है आधा चम्मच आमचूर का पाउडर। ऐसे सब चीज़ को हम अच्छी तरीके से मिला लेंगे। 1 चम्मच हमें कसूरी मेथी इसमें ऐड कर दिया है। और सारे मसालों को हम एक बार अच्छी तरीके से मिला के ऐसे हम ढक ढक के भून लेंगे, हमारे मसाले अच्छी तरीके से इसमें ताकि पक जाए। आप ऐसी सब्जियां चाहे सफ़र में ले जाएं चाहे लंच में, ये तो सब्ज़ी बहुत वाक़ई में बहुत अच्छी बनती है। पूड़ी के साथ, पराठे के साथ या आसानी से आप सब्ज़ी ये खा सकते हैं। ऐसी सब्ज़ी बनके तैयार होती है। अब इसे एक बार अच्छी तरीके से हमें और मिलाना है। अब इसमें हम डालेंगे गरम मसाला। गरम मसाला डालने से बहुत अच्छी सब्जियां बनती है। गरम मसाला में अक्सर लास्ट में डालनी चाहिए, पहले नहीं डालनी चाहिए। तो देखिए हमने इसमें एक आधा चम्मच गरम मसाला डाल दिया है, ढेर सारी कटी हुई धनिया की पत्ती, और एक बार फिर से हम सारी सब्जियों को मिला लेंगे। तो देखिए बस हमारी सब्जियां बनके तैयार हो चुकी है। बिल्कुल झटपट से सब्जियां बनके तैयार हुई है। गैस को हमने कर दिया है बंद।
और फटाफट हम इसे सर्व कर लेंगे। तो कितनी बढ़िया सब्ज़ी बनी हुई है। तो इसे देखिए हमने सर्व कर लिया है। तो कैसी बनी हमारी सब्ज़ी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो कैसी लगी आज की हमारी ये वीडियो। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के संग। तब तक के लिए बाय बाय।